हेलो गैस, कैसे हैं आप सभी। तो आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि नवोदय विद्यालय समिति जेएसए एग्ज़ाम के लिए जो टाइपिंग टेस्ट होगा उसमें आपको टाइपिंग की प्रैक्टिस कैसे करना है, कौन सा सॉफ्टवेयर यूज करना है, अगर आप ऑनलाइन करना चाहते हैं तो आपको कौन सी साइट यूज करना है। ठीक है, तो गैस अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा नवोदय विद्यालय समिति जेएसए हेडक्वार्टर या आरओ कैडर और जो जेएनवी कैडर है, इसमें जो प्रथम चरण होगा सिलेक्शन का उसमें सीबीटी होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, और जो दूसरा चरण होगा वो होगा स्किल टेस्ट। और स्किल टेस्ट में इसमें टाइपिंग का टेस्ट होने वाला है और जो टाइपिंग होगी आपकी 10 मिनट की होगी। साथ में आपको ऑप्शन दिया जाएगा कि आपको हिंदी टाइपिंग करनी है या इंग्लिश टाइपिंग करनी है। जब आप एप्लीकेशन फॉर्म भर रहे होंगे इसका, तो उसमें पूछा गया है कि आपको जो स्किल टेस्ट देना है तो किस लैंग्वेज में देना है, हिंदी में या इंग्लिश में। तो वहाँ से आप हिंदी या इंग्लिश जो भी आपसे टाइपिंग आती है या जिस टाइपिंग में मतलब आप सीख के, अगर आपसे नहीं आती है सीख कर करना चाहते हैं तो वहाँ से आप अभी से लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं कि मुझे हिंदी में करना है या इंग्लिश में। तो अगर आपका सीबीटी का रिज़ल्ट आने के बाद आपका मेरिट में नाम होगा तो आपको स्किल टेस्ट के लिए इनवाइट किया जाएगा, जो कि या तो देखिए मेरा जहाँ तक बात है तो मेरा दिल्ली में हुआ था स्किल टेस्ट और मेरा डीवी भी दिल्ली में ही हुआ था, नोएडा में। ठीक, नोएडा में जो नवोदय का हेडक्वार्टर है वहाँ मेरा डीवी हुआ था और टाइपिंग जो है दिल्ली में हुआ था। ठीक, तो अभी आपका टाइपिंग का जो वेन्यू होगा कि आपकी टाइपिंग कहाँ होगी वो आपके टाइपिंग एडमिट कार्ड के साथ आपको बता दी जाएगी। तो अब जैसे कई लोगों का जो टाइपिंग है वो पहले से प्रैक्टिस कर रहे हैं, पहले से एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, तो उनका तो सही होगा। बट जो कैंडिडेट्स पहली बार टाइपिंग कर रहे हैं, उन्होंने पहली बार ही 12वीं के बाद फॉर्म भरा हुआ है, तो उनको शुरुआत कहाँ से करनी है और ऑनलाइन कौन सा करना है और ऑफलाइन कौन से सॉफ्टवेयर से करनी है। ठीक है, तो सबसे पहले मैं बात करूँ, अगर आपने इंग्लिश चूज की है, ठीक है, अगर आप स्किल टेस्ट इंग्लिश में देना चाहते हैं, मतलब इंग्लिश टाइपिंग करना चाहते हैं, तो ऑफलाइन के लिए आपको एमएस वर्ड नहीं यूज करना है। ठीक है, ध्यान से सुनिएगा, एमएस वर्ड नहीं यूज करना है। एमएस वर्ड बहुत ही बेसिक सॉफ्टवेयर है टाइपिंग के लिए। ठीक है, तो अंग्रेजी के लिए एमएस वर्ड का यूज आपको बिल्कुल नहीं करना है। आपको JR टाइपिंग ट्यूटर डाउनलोड कर लेना है अपने पीसी में और आपको उसी से प्रैक्टिस करना है। उसमें 2 मिनट, 3 मिनट, 5 मिनट, 15 मिनट, 10 मिनट ऐसे करके टाइमिंग आपको सेट करनी है और आपको प्रैक्टिस करना है। पहले आपको ASDF मतलब जो मिडिल रो होती है उसकी प्रैक्टिस करनी है, इसके बाद अपर रो और लोअर रो की प्रैक्टिस करनी है। इसके बाद आप धीरे धीरे एक सेंटेंस पे आएंगे और इसके बाद पैराग्राफ में। ज़्यादा से ज़्यादा आपको 2 महीने लगेंगे और आपकी इंग्लिश टाइपिंग ढंग से आने लगेगी। ये हुई ऑफलाइन टाइपिंग की बात। आप किस में करेंगे? JR टाइपिंग ट्यूटर में। एक परफेक्ट सॉफ्टवेयर है टाइपिंग सीखने के लिए और टाइपिंग की प्रैक्टिस के लिए। बट अगर आप इससे सेटिस्फाई नहीं हैं तो आपको एक वेबसाइट है टाइपिंग बाबा या बाबा टाइपिंग वेबसाइट है, उससे आपको ऑनलाइन प्रैक्टिस करनी है। उसमें क्या जो पैराग्राफ होते हैं या जो आपको पैराग्राफ मिलेगा, लेसन मिलेंगे वहाँ, वो थोड़ा बेटर होते हैं, उनका कंटेंट अच्छा होता है और बड़े बड़े वर्ड रहते हैं जिसमें ज़्यादा मतलब अल्फ़ाबेट होते हैं, तो आपकी प्रैक्टिस ढंग से होगी। तो आपको ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही इंग्लिश टाइपिंग करनी है। आपको ऑफलाइन करनी है JR टाइपिंग ट्यूटर में और जो ऑनलाइन करनी है टाइपिंग बाबा में करनी है। ठीक है, अब इसके बाद अगर हम हिंदी टाइपिंग की बात करें तो हिंदी टाइपिंग में आपको 2 फॉन्ट मिलेंगे जिसमें आप टाइपिंग कर सकते हो। तो आपको पहला मंगल फॉन्ट मिलेगा। अब मंगल फॉन्ट के अंदर 2 कीबोर्ड होते हैं, एक रेमिंगटन होता है और एक इनस्क्रिप्ट होता है। तो और दूसरा जो आपको फॉन्ट मिलेगा वो होगा कृतिदेव 010। ठीक है, तो आप इन दोनों फॉन्ट में से कोई भी फॉन्ट चूज कर सकते हैं। जब आप टाइपिंग टेस्ट देने जाएंगे तो वहाँ दोनों ही फॉन्ट आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल होंगे
वहाँ आप चूज कर सकेंगे कि हमें कौन से फ़ॉन्ट में टाइपिंग करनी है। तो इसके लिए भी जो ऑफलाइन टाइपिंग का सॉफ्टवेयर है वो आपको JR टाइपिंग ट्यूटर ही यूज़ करना है। उसमें मंगल फ़ॉन्ट होता है, प्लस मंगल फ़ॉन्ट के अंदर जो 2 कीबोर्ड होते हैं रेमिंगटन और इनस्क्रिप्ट वो भी अवेलेबल होता है। और इसके अलावा जो कृतिदेव 010 होता है वो भी अवेलेबल होता है। बट आपको जो बेसिक शुरू करना है, जो बेसिक से शुरू कर रहे हैं, उन्हें पहले JR टाइपिंग ट्यूटर में टाइपिंग नहीं करनी है। जो हिंदी टाइपिंग सेलेक्ट किए हैं उनको सबसे पहले MS वर्ड में हिंदी टाइपिंग सीखना शुरू करना है। कैसे? पहले आप छोटा आ से आहा तक और का से ज्ञा तक जो शब्द हैं उनकी प्रैक्टिस आप MS वर्ड में करेंगे। जैसे छोटा आ से लेकर आहा तक जब आपसे आने लगे और का से ज्ञा तक जब आपसे आने लगे, इसके बाद आप JR टाइपिंग ट्यूटर की तरफ मूव करेंगे। मैंने ऐसे ही सीखा था। और मैं अपनी बात करूं तो मुझे इनस्क्रिप्ट, रेमिंगटन गेल और कृतदेव तीनों ही टाइपिंग आती है हिंदी की। मैं तीनों कीबोर्ड पे टाइप कर लेता हूं। तो मैंने शुरुआत ऐसे ही की थी। सबसे पहले मैंने रेमिंगटन सीखा था। उसके बाद जब मैंने UP ASI का फॉर्म भरा तो वहाँ मैंने इनस्क्रिप्ट टाइपिंग करना सीखा। उसके लिए मैंने इनस्क्रिप्ट सीखी। और अब जब मैं यहाँ नवोदय में जॉब कर रहा हूँ तो मैं यहाँ तीनों फॉन्ट में करता हूँ। इनस्क्रिप्ट में भी प्रैक्टिस करता हूँ, जैसे लेटर टाइपिंग अगर कर रहा हूँ इनस्क्रिप्ट में भी करता हूँ, मंगल में भी, रेमिंगटन में भी करता हूँ, और इसके अलावा जो कृतिदेव है उसमें भी करता हूँ। तो गैस, लेकिन आपको इन तीनों में से एक ही चूज करना है, क्योंकि जब आप स्किल टेस्ट देंगे तो एक ही में देंगे, है ना। तो जो मैंने बताया हिंदी टाइपिंग के लिए कि आपको सबसे पहले क्या करना है कि MS वर्ड में छोटा आ से लेकर आहा तक, का से लेकर ज्ञा तक फॉन्ट सीखने हैं। और साथ में सीखना कैसे है कि आप जब टाइपिंग करें तो आपको कीबोर्ड की तरफ ना देखना पड़े। ऐसी प्रैक्टिस आपको MS वर्ड में इतनी कर लेनी है। जब इतनी प्रैक्टिस हो जाए, जो कि 15 से 20 दिन में हो जानी चाहिए, इसके बाद आप मूव करेंगे JR टाइपिंग ट्यूटर की तरफ। ठीक है, वहाँ आपको एक एक शब्द जैसे राम, श्याम, कल, आज ये टाइप करना है। इसके बाद धीरे धीरे आपको सरल से कठिन पैराग्राफ की तरफ बढ़ते जाना है। साथ में जैसे आपको 10 मिनट में 25 वर्ड पर मिनट चाहिए, तो आप कम से कम 15 मिनट एक बार में टाइपिंग का टाइम लगाकर करेंगे। क्योंकि देखिए, अगर आप केवल 10 मिनट का करते हैं तो आपकी एक लिमिटेड प्रैक्टिस होगी। हमें 15 मिनट की अपनी स्टेमिना बनाकर चलना है। उंगलियां थकती हैं टाइम करते टाइम, और अगर हम फिक्स टाइम लेकर चलेंगे तो हो सकता है कि उतनी बेटर प्रैक्टिस ना हो पाए। तो हमें 15 मिनट का, हिंदी हो चाहे अंग्रेजी, हमें 15 मिनट का टाइम लेकर चलना है और 15 मिनट की ही एक बार में प्रैक्टिस करना हो। कम से कम दिन में आधे घंटे आप हमको प्रैक्टिस करनी ही करनी है। अब जब आपका जो पैराग्राफ है, या हिंदी में आप जब 30 वर्ड पर मिनट की स्पीड आपकी इसमें JR टाइपिंग ट्यूटर में आने लगे, इसके बाद आपको मूव करना है टाइपिंग बाबा वेबसाइट पर। वहाँ आपको हिंदी में तीनों ही फॉन्ट मिल जाएंगे, कृतिदेव भी मिलेगा और मंगल फॉन्ट के दोनों कीबोर्ड भी मिलेंगे। वहाँ जाकर आपको फिर से सेम 15 मिनट का टाइम लगाकर आपको टाइपिंग करनी है। साथ में आपको इरर भी का भी ध्यान देना है। 5% से ज़्यादा आपकी इरर नहीं होनी चाहिए। ठीक है, ये एक स्टैंडर्ड इरर लिमिट मानी जाती है। हो सकता है ज़्यादा इरर होने की वजह से आपकी स्पीड पर इफेक्ट पड़ जाए और आप डिस्क्वालीफाई हो जाएं। तो आपको हिंदी हो या अंग्रेजी, शुरू में आपको स्पीड पर ध्यान नहीं देना है। आपको देना है कि आपकी उंगलियां जो कीबोर्ड की अभ्यस्त हो जाएं। हिंदी में आपको सिखाना पड़ेगा उंगलियों को। ठीक है, तो आप कीबोर्ड की तरफ देखकर नहीं टाइपिंग करेंगे। बिल्कुल आपको स्क्रीन पर देखना है और उंगलियां कीबोर्ड पर चलेंगी। जो शब्द देखेंगी वहाँ पैराग्राफ पे, उस पर आपकी उंगलियां जानी चाहिए अपने आप। ठीक है, तो टाइपिंग स्पीड बढ़ाने का ये सबसे बेटर तरीका होता है कि आप कीबोर्ड की तरफ देखकर टाइपिंग ना करें। ठीक है, या एक बार स्क्रीन की तरफ या एक बार कीबोर्ड की तरफ ना देखें। तो आपको वहाँ 10 मिनट मिलेगा, बट आपको यहाँ 15 मिनट की प्रैक्टिस करना है। वैसे अगर आपने JSA का फॉर्म भरा है और आप इतने कॉन्फिडेंट हैं कि मेरा एग्ज़ाम निकल जाएगा, तो आपको टाइपिंग की प्रैक्टिस आज से ही चालू कर देना चाहिए। क्योंकि हो सकता है या होगा ही कि CBT का रिजल्ट आने के 1 या 1.5 या 2 महीने बाद, 2 महीने बाद तो कंफर्म समझिए, 2 महीने बाद वो टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाएगा आपको नवोदय विद्यालय संगठन। तो जिससे कि आपकी तैयारी फुल प्रूफ रहे। क्योंकि पहले चरण में पास होने के बाद दूसरे चरण में, और भी स्किल टेस्ट या टाइपिंग टेस्ट जैसे सरल
चरण में पास होना बहुत ही कष्टकारक होगा। तो गाइज़ मैं उम्मीद करता हूँ कि आज से ही आप अपनी टाइपिंग प्रैक्टिस चालू कर देंगे। और आप सभी को बेस्ट ऑफ लक। चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें।